आज हम लोग कसम खाते हैं कि हम लोग तीनों आजीवन दोस्त रहेंगे, कभी भी एक दूसरे से लड़ाई नहीं करेंगे, कभी भी एक दूसरे को धोखा नहीं देंगे। लेकिन नहीं देता हूँ। तोरा तो हम आलू नहीं दियो रे। चल चल तू जाए ना रे। देखा ना भाई, सच सुन के फड़फड़ाए लगा ऐसे ऐसे। अरे फड़फड़ा नहीं रही तोरा मार लिए। चल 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 निकल तू निकल तू निकल। अरे रे का रे रे अरे ढिमटवा, अभी कसम खाया तुम फिर लड़े लगा रे। तू भी खाली हमरे बोलिया, ई लड़ रहे तो कुछ हमरा बोलेगा तो चट से मारेंगे साला। तोरा से काम तक रख ली का रे। तो तू ले। अरे तोनी साथ होमा कि नहीं रे? अरे साला तोनी साथ रहो ने हम चला लियो। अरे साला निकल ले आगे रख ले पीछे। हाँ सही बोल, नहीं लड़े वाला पीछे रह जा। अरे तोनी दोनों मिलके हमार शिकायत कर साला, रख अपन दोस्ती अपन कसम, समझना ने हमें जैसे निकल लियो तिरछे। छौड़ा सही में भाग गया का हो? अरे सबके एक समय पे रास्ता अलग हो जाता है यार। अरे जल्दी चलो यार, हमको लघु शंका का प्रेशर आ गया। अब रोडे कबाड़ा हो तो हम क्या करियो बोल, उड़ जियो।